સુરતમાં રોજ રોજ અસમજી તત્વોનો આંતક સામે આવે છે ત્યારે સુરતના સલાબતપુરા વિસ્તારમાં જૂના ઝઘડાની અદાવતમાં એકની હત્યા થઈ છે વાત એમ છે કે સલાબતપુરા વિસ્તારમાં રહેતા યુવાન પર જૂના ઝઘડાની અદાવતમાં હુમલો કરવામાં આવ્યો હતો જેથી યુવાનને સારવાર માટે હોસ્પિટલે ખસેડ્યો હતો જ્યાં ત્રણ દિવસની સારવાર બાદ યુવાનનું હોસ્પિટલના બિછાને મોત નીપજ્યું હતું બનાવને લઈને પોલીસે હત્યાનો ગુનો નોંધી તપાસ હાથ ધરી છે મોહમ્મદ ઇસ્માઇલ ગુલામ રસુલ આપકે ભાઈ કા કે નામ હે કિતને સાલ કે मेरा भाई पंचवन साल चौपन साल का है और इनका ये मोहम्मद अनिफ गुलाम रसूल हांसू दी है इनका क्या करते थे ये जमीन दलाली के धंधे करते, कर? तो करते थे क्या घटना बना साथ इनका घटना ये ज्यादा जूनी अदावत अदावतकारी है इन्होंने और इतनी अदावत अदावतकारी है इन्होंने हर जुम्मा को नमाज के बाद कब्रिस्तान के बाद फील्डिंग करते थे इन और हमको बोलते थे कुछ सही करना हमको धोखे से सब वार करा है और इनका पूरा डैमेज हो गया पीस हमको स्विंग मिल में गया स्विमिंग मिल के अंदर गए और तो स्विंग मिल में वाला कुछ नहीं है कुछ नहीं है हम लेके लोखाद में गए लोखाद के अंदर वहाँ पे सर्जरी ने पूरी कराई तो वहाँ का एमडेड था आज ऑपरेशन था और वो पुलिस वाले के हाजरी के अंदर ही उनकी डेड हुई है वो, वो वो ले रहे थे स्टेटमेंट वो पोते ही थे जो बड़ा ने सब फ्रैक्चर हो गया था जो पंच से जो मारा था पंच मारा हुआ है ना तो उनकी वजह से ये इधर एमडी का वहाँ धंधा कर रहे थे लोग बोल रहे थे भाई पार मोहल्ले पाए में धंधा नहीं करना ये बारे में सब अदावत थी जूनी उसकी आगे की कम्प्लेन भी है